नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका सोनू प्लम्बर व्लॉग में। आज हम करेंगे इंडियन टॉयलेट सीट की पूरी फिटिंग, शुरू से लेकर फाइनल लेवल और सीमेंट फिनिश तक। तो चलिए बिना समय गंवाए काम शुरू करते हैं। सबसे पहले आप इस 20 इंच के उड़ीसा पैन को देख सकते हैं। फिटिंग शुरू करने से पहले पैन को अच्छी तरह चेक कर लें कि कहीं कोई क्रैक या डैमेज तो नहीं है।